हेलो दोस्तों, क्या हाल है। मेरा नाम है जॉनी। आप देख रहे हैं जॉनी टेक थेरेपी। स्वागत है आपका अपनी एक और नई वीडियो में। और गाइस, ये है ज़ेब्रॉनिक्स 9700 प्रो और ये डॉल्बी एटमॉस साउंड बार है। और मेरे को जहाँ तक याद है, ज़ेब्रॉनिक्स ने इंडिया में पहली बार अपना ये प्रोडक्ट लॉन्च करा था, तो इंडिया का पहला डॉल्बी एटमॉस साउंड बार है ये। और इसमें एक एडवांटेज है, जैसे मेरे टीवी HDMI ARC सपोर्ट करता है, और ये बाकी दो पोर्ट दिख रहे हैं जिनके टीवी में ARC का सपोर्ट नहीं है। आप डायरेक्ट इसको लगा सकते हैं और आप टीवी में ये साउंड्स चल जाएंगे। और आप इससे ये भी देख सकते हैं कि ये किससे कनेक्ट है, HDMI पोर्ट से। तो चलो यार, फटाफट साउंड टेस्ट करते हैं। और साउंड टेस्ट करने से पहले वैसे आपको एक बार ये बता देता हूँ कि ये टोटल 450 वाट का है। 150 वाट का है इसका वूफर और 300 वाट का है ये अपना। तो 300 वाट का ये है। और भाई अभी तक टेस्ट करा है, मेरे को लगभग दूसरा दिन है ये टेस्ट करते हुए। और सही बताऊँ, अच्छा है। और बाद में इसका परसों, कल या परसों इसका मोटो के साथ कंपैरिजन हो जाएगा। और लुक से यार एक बार देख लो, क्या मस्त लग रहा है। और हाँ भाई, ये इसकी साउंड ट्यूनिंग वैसी है पड़ोसी लवर टाइप। तो एक बार अब गाने वाने चला लेते हैं। और Now stay away. You were never meant to save me. Now stay away. I'll hear you say sorry. Even love you, even fall in love with you. सुना ना कोई होया ना कोई होना जीने दिल में सोना सोना मेरे कारण लिख रही है ज्यादा बार सच में बड़े खुद पे हंसने लगे हैं जब से मचा दिया मेरे यहाँ हाहाकार जब दिल पे जमाना लगेरा लौटो के चलते हाथ पकड़े नहीं मकरे ना वर्की नहीं होल सच्ची दिलानी तू चोर जट बेची ना जोर लगा बाती बोल डब देंदा दिल में जो रहता था उसकी बातों के फसाने लिखती हो डिलीट कि तू टाइप करके मैसेजेस करती होगी डिलीट कि तू भी पूछा पूरी छोड़ ताक जलोड़ मुंडा पे और दिलां दा चोर पीछे ने भो कर बना का टेस्ट। और यार तुम सुनना, बहुत ही खतरनाक है। तुम्हें ऐसा लगेगा तुम्हारे सर के ऊपर पानी बरस रहा है। वॉल्यूम मैक्स कर दी मैंने।
यार भाई तुम्हारे भाई ने इतने सारे गाने, इतने सारे मूवी के ट्रेलर चला दिए और मैक्स वॉल्यूम पे भी चलाए हैं। तो भाई मैं बताता हूँ क्या एक्सपीरियंस है भाई। पूरा बेड हिल जाता है यार और दिल में वाइब्रेशंस आती हैं। तो खिड़कियाँ विड़कियाँ सब हिल रही होती हैं और ये काफ़ी लाउड है यार। अगर मेरे कमरे की तरह छोटा कमरा है तो फुल आवाज़ करके ना ही सुनो तो बेहतर रहेगा। और इसकी प्लेसमेंट यार, जो ऊपर ये डॉल्बी एटमॉस के लिए बना रखे हैं, जो सीलिंग से टकराए हैं स्पीकर, रिफ्लेक्ट हो गया है आवाज़, उसके लिए तो यार इसको ना थोड़ी अलग से मतलब प्लेस करना पड़ेगा मेरे हिसाब से। इसको यहाँ पे नहीं, यहाँ प्लेस करूँगा तब जाके ज़्यादा इफेक्ट आएगा। क्योंकि अगर ये है 10-11 फीट की छत है हमारी, ठीक है, अगर ये 8 फीट की होती या फिर 9 फीट की होती ना तो आराम से यहीं से वॉइस यहाँ पे जाके टकराती और इस तरह ट्रेवल करके आती। लेकिन ये इतनी हाइट से इससे हो नहीं पा रहा। अगर यहाँ रखूँगा मैं या यहाँ रखूँगा, यहाँ, तो अच्छी तरह आएगी। और बाकी तो यार वैसे काफ़ी क्लियर साउंड बार है और बेस भी काफ़ी तगड़ी है इसकी। मोटो वाले से, हाँ मोटो वाले का लो थंप ज़्यादा है, इस वाले का काफ़ी ओके रिपोर्ट है। उस वाले के साथ साइड बाय साइड कंपेयर करेंगे तब पता लगेगा यार। और भाई यार तुम्हारे भाई ने माइक ऑर्डर कर रखा है, अब वो आ जाएगा, फिर आवाज़ वीडियोस में और अच्छी आएगी मेरी। और जो साउंड टेस्ट रिकॉर्ड करेंगे वो उसकी ओरिजिनल आवाज़ रिकॉर्ड होगी। फिर चलो यार मिलता है अगली वीडियो में, बाय।